आज फिर गर्मी अपने पीक पर है और मैं यहाँ खड़ा हूँ बस एक स्विच का इंतजार करता हुआ। जैसे ही करंट आता है मैं पूरी ताकत से चल पड़ता हूँ, हर कोने तक ठंडक पहुंचाने। लगातार घूमते रहना आसान नहीं होता, पर रुकना भी ऑप्शन नहीं है मेरे लिए। और फिर एकदम से सब कुछ रुक जाता है, बिजली चल जाती है और मैं बेकार हो जाता हूँ। फिर जब वापस चालू होता हूँ तब समझ आता है मेरी हवा सिर्फ ठंडक नहीं, सुकून भी देती है।